हाउ टू ब्रीड शो एग्जीबिशन हॉलैंड बज्जी। पूरी वीडियो देखें। वेलकम विशाल एक्जोटिक पैरट्स। ये देख सकते हैं आप, ये छोटी सी एक वीडियो है आप लोगों के लिए। देख सकते हैं ये पहला अंडा दिया था इसने, जबकि वीडियो ये जब इसने पहला अंडा दिया था और दिखाया नहीं था इसने, उसके बाद में अंडों पे थी ये, शायद 2-3 अंडे दे दिए थे इसने मगर दिखाए नहीं थे। बाकी ये कंफर्म था कि अंडे दे चुकी है। ये मेल है इसका। ये देखिए एक बच्चा निकल गया था, क्योंकि मैंने ज़्यादा इसको छेड़ा नहीं। शायद एक बच्चा निकला हुआ इसका स्टार्टिंग में, अगर आप वीडियो पीछे करके देखेंगे तो आपको दिखेगा, जबकि वीडियो है। और कभी भी आप बर्ड्स ख़रीदें तो ये मत सोचिए जाते ही ब्रीड कर देगा, उसे टाइम लगेगा। उसे अकेला छोड़ दें, अच्छा खिलाएं, एडल्ट हो जाएं, जब उसको बॉक्स दें, छोड़ दें, उसे खाना पीला खिलाते रहें, वो अपने आप ब्रीड कर जाएगा। अच्छा फूड खिलाएं, जैसे कि इनको कनेरी दी जाती है 50%, सॉफ्ट फूड दिया जाता है। बॉक्स साइज़ सबसे बड़ा मैटर रखता है इसके अंदर, क्योंकि मैंने तो गलती से मटकी लगा दी थी और मेरे ब्रीडिंग कराने का बिल्कुल भी वो नहीं था। मैंने कहा चलो ठंड हो रही है इसमें बैठ जाएंगे, मगर ये ब्रीड कर गई। देख सकते हैं आप, ये दोनों बैठे हुए हैं, मेल फीमेल। हांडी इसके लिए छोटी थी, मगर जब इसने अंडे दे दिए, मैंने इसे बॉक्स दिया तो बॉक्स में गई नहीं। मैंने कोई नहीं, एक बार तो इसको कर लें दो इसके अंदर। देख सकते हैं आप, बिल्कुल भी हिल रही है ये और ब्रीड के लिए तैयार थी ये देखिए आप, पहला बच्चा दिखा इसका। बहुत खुशी होती है जब एग्स ले करते हैं, बच्चे निकलते हैं और बड़े हो जाते हैं। ये मेल फीमेल इनके, मैं आपको इसका मेल दिखाता हूँ। ये मेल है इसका, देखिए आप, कमेंट करके बताएं ज़रूर मेल कैसा है। और फीमेल आपको ऊपर दिख ही रही है, ये फीमेल है इसकी, देख सकते हैं आप। और कोशिश करें मल्टीविटामिन वगैरह सब कुछ दें इनको, कैल्शियम ब्लॉक आता है वो दें, मल्टीविटामिन दें, और सॉफ्ट फूड मस्ट है इनके लिए। अगर आपको बच्चों की ग्रोथ चाहिए और अच्छे रिज़ल्ट की उम्मीद है तो ये देखिए, ये 2 बच्चे निकाले थे इसने। फर्स्ट टाइम ब्रीड करके इसने 2 बच्चे निकाल दिए, यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और मैंने कोई कैंडलिंग नहीं करी थी उस टाइम। मैं सोच रहा था अंडे कैंडलिंग करूं, मगर फर्स्ट ब्रीड थी इसलिए मैंने कैंडलिंग नहीं करी थी इसकी। और देख सकते हैं आप। और सबसे बड़ा, मैंने बहुत लोगों को देखा जब वो ख़रीदते हैं तो वो कोई भी बर्ड ख़रीदते हैं तो वो सोचते हैं कि जाते ही ब्रीड कर जाए। आप उसे छोड़ दीजिए, उसको डाइट दीजिए, अच्छी से अच्छी डाइट खिलाइए, सॉफ्ट फूड दीजिए, कैल्शियम दीजिए, मल्टीविटामिन दीजिए। और एक D3 आता है वो ज़रूर दें, ताकि वो जो आप कैल्शियम वगैरह दे रहे हो वो इसके अंदर एग्जॉस्ट हो सके। हिंदी में बता दूँ तो पचा सके। ये देखिए 2 बच्चे निकले, इसने खुद पाले और मैंने कोई हैंड फीड पे नहीं लिए, क्योंकि मैंने सुना था कि एग्जीबिशन बजरी जो होते हैं वो अपने बच्चे पालते नहीं हैं, मगर मेरे वालों ने तो, आप भाइयों का प्यार है और बड़े बूढ़ों का आशीर्वाद है, ऊपर वाले की कृपा है कि पूरे बच्चे बड़े करें हैं इसने खुद, मेल फीमेल ने खिला के। ये फ़ीमेल मैंने स्पेशली कहीं और से मंगाई थी, और इसके लिए एक मेल स्पेशल मैंने गुजरात से मंगाया था। देखिए आप, कितना अच्छा है हाइट इसका। ये मेल मैंने इसको गुजरात से मंगाया था, देख सकते हैं आप। और जब ये बच्चे बाद में बड़े हुए थे, जबकि वीडियो है। और इसको कॉकटेल का बॉक्स देना चाहिए, और ट्रे वाला देंगे तो वेल एंड गुड है। और अगर ट्रे वाला ना हो तो आप जो ट्रे के अंदर गड्ढा कर देते हैं वो वाली ट्रे भी लगा सकते हैं आप उसके अंदर। और वीडियो आप देख रहे हैं, वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताएं। ये देखिए बच्चे आपके सामने, मेल ऊपर बैठा हुआ है, खिला रहे हैं। मैंने इसकी 2 बार हांडी भी साफ़ करी है। और आप भाइयों की का प्यार है, क्योंकि बच्चे बड़े हो गए। ये देखिए अपने फादर से भी बड़ा दिख रहा है, ये देख सकते हैं आप।
जब ये पहली बार बाहर आया था इसने गर्दन निकाली थी। और अब मैंने इनको ये बॉक्स दे दिया और ये वाला केस दे दिया, बॉक्स में जा रही है फीमेल। वीडियो कैसी लगी, बॉक्स कैसा लगा ज़रूर बताना। और अगर इसके बारे में और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। मैं इसके मल्टीविटामिन, बॉक्स का साइज़, केज का साइज़ सब कुछ आपको बता दूंगा। देख सकते हैं कैल्शियम ब्लॉक लगा रखा है मैंने, सॉफ्ट फूड भी दे रखा है, सारी चीज़ें। साइज़ देखिए। और ये इसके बच्चे सेपरेट कर दिए मैंने। वीडियो कैसी लगी आपको ज़रूर कमेंट करके बताएं। थैंक यू।